base of sacrum. Relax. बाप रे. ओके, हंसते हंसते हंस रहे हैं पेशेंट. हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में आपका स्वागत है. और पहला बात यह है कि हम रियली अपने दिल से, तहे दिल से आप सबको शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, क्योंकि इतना प्यार देते हैं आप हमारा चैनल को, हमको, कि मेरा कोई भाषा नहीं है, स्पीचलेस हो जाता हूँ कि इतना प्यार कैसे आप दे पाते हैं. सो थैंक यू सो मच फॉर एवरीथिंग दैट यू हैव बीन डूइंग फॉर मी एज एंड ऑल्सो रिमूव पेन क्लिनिक. आज जो पेशेंट हमारे साथ आए हैं तो उनका स्लिप डिस्क है. हम एमआरआई भी देख लेंगे और उनसे जानकारी ले लेंगे कि क्या हिस्ट्री था. তো আপনি আসছেন কোথা থেকে? আমি রানীগঞ্জ থেকে আসছি. রানীগঞ্জ থেকে? পশ্চিম বর্ধমানে রানীগঞ্জ থেকে. আপনার এই যে ব্যথাটা কোমর থেকে এবার পায়ে নামাটা, এটা কত বছর আগে শুরু হয়েছে? প্রায় 3.5 বছর. 3-3.5 বছর আগে শুরু হয়েছে. কিভাবে শুরু হয়েছিল? এটা হঠাৎ মানে চলতে চলতে একদিন আমি পড়ে যাই. আচ্ছা, পড়ে গিয়ে তারপরে ব্যথাটা শুরু হয়. আচ্ছা, ব্যথাটা কিরকম ভাবে যেত, কোথায় ব্যথা এবং নিচের দিকে নামতো, ऊपर থেকে ডান पे. तो उनका बेसिकली कमर में दर्द है और 3-3.5 साल पहले ये गिर गए थे, उसी इंसिडेंट से चालू हुआ और उनका राइट साइड और राइट पैर में सायाटिका है. तो अभी हम एक बार पूछ लेते हैं उनका 10 में कितना दर्द है. যখন আপনি আমাকে কনসালটেশনের জন্য দেখালেন তখন আপনার 10-এ কত ব্যথা ছিল? তখন 10-10 ছিল. 10-10 ছিল. तो उनका 10 में से 10 दर्द कंसल्टेंसी के डे पे था. तो हम अभी ट्रीटमेंट करेंगे और फिर देखेंगे उनका क्या राय है आफ्टर ट्रीटमेंट. बट उससे पहले एमआरआई देख लेते हैं. तो दर्शकों, आप देख रहे हैं उनका L5 और S1 के बीच में डिस्क स्पेस कम भी हो गया कंपेयर टू L4 L5, और देखिए पीछे से निकल भी आया है. तो ये उनका मतलब गुड लक है हम बोल सकते हैं, क्योंकि ये थिकल सैक में प्रेस कर रहे हैं, बट नर्व्स जो है, ये कॉडा इक्वाइना नर्व जो है, उसमें प्रेस नहीं कर रहा है या दबाव नहीं दे रहा है. तो हमको ये और सुविधा यानी इजी होगा इसको अंदर गाइड करने में, ताकि उनका जो साइन एंड सिम्टम्स है यहाँ का वो कम हो जाए. आज का ट्रीटमेंट थोड़ा सा अलग होगा. अभी हम थोड़ा सा L5-S1 में रोटेटरी एक रिलैक्सेशन करने का कोशिश कर रहा है विथ अ सडन हाई वेलोसिटी, low amplitude and extremely less force at L5-S1 junction. Right now SI joint में एक प्रेशर देंगे सेक्रल सल्कस में. तो उसमें उनका सेक्रम जो है वो थोड़ा सा ऐसा था ऊपर, तो हम वो कोशिश करेंगे ताकि वो सेम हो जाए ऐसा. एंड देयर यू, परफेक्ट. एकदम ढीला छाड़ून शरीर के. base of sacrum. It was perfect. अच्छा, एरमी থাকুন ढीला. L4 L5 में आप करने का कोशिश करेंगे. ঢিলা ছাড়ুন. আচ্ছা, রিল্যাক্স. না নিঃশ্বাস বন্ধ করবেন না, উপরের দিকে তাকান, উপরের দিকে তাকান. হ্যাঁ, এরকম. হ্যাঁ, बस लवली. अभी इस साइड से हम L5-S1 को करेंगे. थोड़ा सा डिफरेंट टेक्निक. ऊपर दिखे तकान, ढीला छाड़ून. स्कूप अप. এত টাইট কেন, ছেড়ে দিন. हाँ, बस लवली. राइट पैर थोड़ा सा शॉर्ट है. ये होता है क्योंकि जिस साइड सायाटिका होता है उस साइड का मसल खींच लेता है, और लगभग हाफ थंब जो डिस्टेंस होता है वो थोड़ा सा शॉर्टनिंग होता है. ढीला, रिलैक्स छाड़ून. परफेक्ट. আবার रिलैक्स. ओपन पैक यानी लूज पैक. बस लंबा सांस निয়ে ছাড়ুন. और एक बार लंबा सांस. डिफरेंट एंगल में डिकम्प्रेशन. बस रिलैक्स.
ओके, रिलैक्स। বাপরে ভালো, ওখান থেকে উপর থেকে क्रैक्स হয়েছে। उनका जो D12 L1 के आसपास था, तो लोअर हाफ ऑफ द थोरैसिक वर्टिब्रा बहुत जाम था, तो इसीलिए हम सोचे उसको थोड़ा सा ओपन करके रखे। এদিকে এরম ভাবে রাখুন, এইভাবে রেখে ঢিলা করুন, দুটো হাঁটু দিয়ে চাপ, রিল্যাক্স, লম্বা শ্বাস নিয়ে ছাড়ুন। ओके, हंसते हंसते हंस रहे पेशेंट, इतना मतलब पकड़ था ये जो खुल रहा है, तो उसका जो आनंद उपभोग कर रहे हैं। लंबा सांस नहीं छाड़ून, बस और एक बार लंबा सांस नहीं छाड़ून, बस, वेरी गुड। बाँ पाटा तुलून, पूरो फैंटास्टिक। तो इतना हाइट पे बायां पैर उठ रहा है, हम अभी देखेंगे दाहिना पैर कितना उठ रहा है। डान पाटा तुलबेन, बां पा रखें, अच्छा, ताले इतना सा फर्क है, तो ऑब्वियसली एसआई जॉइंट यानी सेक्रोइलियक जॉइंट या इनॉमिनेट बोन, कोई उस जॉइंट पे कोई गड़बड़ हो रहा है, तो वो कोशिश करेंगे ठीक करने का। तो देखते हैं। যতটা পারেন ভালো করে উঠিए, वेरी गुड। आप लोग को शायद दिख रहा है कि दाहिना पैर कितना अभी उठ रहा है, 3 2 1, फैंटास्टिक। ओके, এবারে বাঁ পাটা তুলুন, আচ্ছা ঠিক আছে, এবারে ডান পাটা তুলুন। तो उनका दाहिना पैर अभी बायां पैर से भी ऊपर उठ रहा है, तो ऑब्वियसली ये जॉइंट जो जाम था वो खुल गया, और ये पहले से जैसे था उसका बहुत भी बढ़िया मूवमेंट हो रहा है। तो अभी हम ट्रीटमेंट का एंड तक आ चुके। हम पहले उनको जैसे आगे झुकना मना है, तो हम सिर्फ एक टेस्ट के तौर पे, इवैल्यूएशन के तौर पे उनको बोलेंगे कि 1-2 बार आगे झुकिए, और कुछ दिक्कत हो रहा है या नहीं कमर में या राइट पैर में, वो जान लेते हैं। आगे 2 बार झुकबेन, झुके बोलबेन जो कोनो सुविधा असुविधा होच्छे किना। बाह, वेरी गुड। आबार आप और एक बार जाबेन नीचे। ওয়ান্ডারফুল। ओके, कोनो असुविधा किछु असुविधा? हल्का एक हैमस्ट्रिंग, तो उनका हैमस्ट्रिंग में एक पुल है, विच ऑब्वियसली इज वेरी कॉमन इन केस ऑफ सायाटिका, या जिनका भी हैमस्ट्रिंग टाइट है, नॉर्मल लोगों में भी होता है, तो हम उसका हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच दे देंगे। बाकी बैठा टाटा अपना किछु नहीं, तो उनका दर्द कुछ भी नहीं है। এখন কত মানে 0 ही देवें, ताई तो प्राय 0, तो नियरली 0 दर्द है। 10 में से 10 था, तो ये उनका अभी कस्टमाइज्ड एक्सरसाइज प्रोग्राम हम दे देंगे, और बस बाकी 1 महीना बाद शायद एक बार बोलेंगे उनको आने के लिए, रिपोर्ट देने के लिए कि कैसा है क्या है। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। ये जो भी हमारा 2 ही नंबर है, वो मंडे से सैटरडे तक खुला रहता है, सुबह 10 बजे से शाम को 7 बजे तक। तो वो आपको वीडियो का एंड में मिल जाएगा, वही 2 नंबर है। बाकी बहुत सारा फेक नंबर्स या फेक नेम देके आपका फोन आ सकता है, प्लीज वो नंबर आप डिलीट कर दीजिए या ब्लॉक कर दीजिएगा। सिर्फ 2 ही नंबर है हमारा, और वो लास्ट में मिल जाएगा आपका। ऑल राइट, थैंक यू सो मच, शुक्रिया।